लखनऊ कुलिया घाट पे जो है ये देखिए तेज़ बारिश से मछलियाँ एकदम कुलिया घाट के ऊपर आ गई हैं। लोग उसको पकड़ रहे हैं और उसका आनंद ले रहे हैं। देखिए इस कदर महिलाएं हैं, बच्चे हैं और ये कुलिया घाट का आनंद लिया जा रहा है। लखनऊ कुलिया घाट पे पूरा पानी भर चुका है और ये देखिए यहाँ पे जो है लोग मछलियाँ पकड़ने में हैं। बहुत ज़्यादा मछलियाँ यहाँ पे आ गई हैं मेन रोड पे। ये देखिए पूरे झउवे भर भर के ला रहे हैं। छोटे छोटे बच्चे पालने के लिए लोग पकड़ रहे हैं इसको।